तो गाइस हम यहाँ पे आ चुके हैं और अपना प्रोडक्ट लेंगे और फिर जाएंगे नीचे। अब बेसमेंट में यहाँ पे कुरियर कंपनी है और कुरियर कंपनी देखते हैं हमें हमारा प्रोडक्ट कहाँ पे मिलता है और कैसे कैसे मिलता है। चलो चल। तो गाइस हम अपना प्रोडक्ट लेके आ चुके हैं कुरियर कंपनी से। ये रहा हमारा प्रोडक्ट और हम इसकी घर पे जाके करेंगे अनबॉक्सिंग और आपको दिखाएंगे इसमें क्या क्या निकलता है। ये मैंने हेडफोन ऑर्डर किए थे और मुझे हेडफोन मिल चुके हैं और चलो